गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट्स. सो टुडे वी आर गोइंग टू रिवाइज चैप्टर 2 ऑफ योर बुक हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर. ओके, सो एज आई एक्सप्लेन्ड यू अर्लियर दैट अ कंप्यूटर इज मेड अप ऑफ डिफरेंट पार्ट्स एंड वी कैन कैटेगराइज द पार्ट्स इन हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर. ओके, सो देर आर टू बेसिक पार्ट्स ऑफ कंप्यूटर सिस्टम. फर्स्ट इज हार्डवेयर एंड सेकेंड इज सॉफ्टवेयर. सो लेट्स रिवाइज अबाउट हार्डवेयर फर्स्ट. सी, हार्डवेयर are the physical parts of a computer that we can see and touch. Those are called hardware. Okay, jin parts ko hum dekh sakte hain, we can touch, those parts are called hardware part. Okay, in hardware parts we have some input devices and we have some output devices and storage devices. Okay, so in hardware parts we will discuss about input devices first. So input devices are those devices which are used for entering data, information एंड पिक्चर्स इन टू द कंप्यूटर सिस्टम. डिवाइसेज जिनका यूज़ हम कंप्यूटर में डेटा, कोई भी इंस्ट्रक्शन या किसी भी पिक्चर को सेव करने के लिए या एंटर करने के लिए यूज़ करेंगे, दोज डिवाइसेज आर कॉल्ड इनपुट डिवाइसेज. लाइक इन दिस पिक्चर यू ऑल कैन सी, फर्स्ट इज अ पिक्चर ऑफ अ कीबोर्ड. दिस इज़ द वेरी बेसिक और इम्पॉर्टेंट इनपुट डिवाइस विच इज़ यूज फॉर एंटरिंग डेटा इन टू द कंप्यूटर. यूजिंग कीबोर्ड वी कैन टाइप एंड वी कैन एंटर एनी डेटा. It consists of many keys. You can see a keyboard is consists of many keys and each key has its own work. Next input device is microphone. So microphone is used to enter and is used to record our voice and sound. Okay, so if you want to record or we want to save sound and voice in computer, so for that we have to use microphone. It is also called mic. Okay, next input device is scanner. Scanner is used to copy pictures or text. Okay, and next very important input device is mouse. This is the basic input device that we use. It's a pointing device and it is used to select and move the object on the screen. Next important input device is light pen. Light pen, normally we do not use light pen in our routine use of computer. So it is used to write on a special type of pad that can be seen on a monitor. Okay, whenever we write on this pad, so we can see it on the monitor. It's a special kind of pen. Okay, next input device is joystick. Joystick is used for playing games. It helps to move items on the screen. So basically it is used with the PlayStations and for playing games only. Okay, so these all are the input devices. Next let's talk about some output devices. These are hardware part, hai na? Hum in sare devices ko dekh sakte hain and we can touch it. Okay, so in input output devices we have monitor, printer and speaker. So monitor, it is an output device which shows us result on the screen. And printer is, it is an output device which gives the output on the paper. And speakers are the output devices using which we can hear the sound from the computer. We can listen music and any sound we can hear. So using output device we get the output, you know, humko isse kya milega, result milta hai. Okay, output is the result that we get after any work. Okay, next is storage device. Storage devices are used for saving information or data. Storage devices are used for storing information or data like CD, hard disk and pen drive. These three are main types of storage devices that we use for storing data and information. In CD we can store information. It's round in shape and we can store information in it. Normally CD comes with stored songs or movies, but अगर आपको को उसमें और कोई भी अदर इंफॉर्मेशन सेव करना है, सो आप ब्लैंक CD लेके उसमें सेव कर सकते हैं. नेक्स्ट इज हार्ड डिस्क. हार्ड डिस्क इज फिक्स्ड इनसाइड द CPU एंड व्हाटएवर वी सेव इन कंप्यूटर इज सेव्ड इन आइदर इन द हार्ड डिस्क. या तो वो हार्ड डिस्क में सेव होता है जो भी हम सेव करते हैं कंप्यूटर में, या फिर वो हमारी प्राइमरी मेमोरी में सेव होता है. ओके, नेक्स्ट वेरी useful storage device is pen drive. We all uses it normally because it is very portable
ये बहुत ही स्मॉल, इट इज वेरी स्मॉल इन साइज और वी कैन इजीली गेट इट फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर. हम इसको इजीली लेके जा सकते हैं फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर एंड इजीली वी कैन स्टोर इन्फॉर्मेशन. हम इसमें इजीली सेव कर सकते हैं और उसे कहीं भी ट्रांसफर कर सकते हैं. ओके सो इट्स ऑल अबाउट हार्डवेयर पार्ट. ओके नेक्स्ट कम टू द सॉफ्टवेयर पार्ट. सो लाइक हार्डवेयर वी कैन सी एंड टच एंड द सॉफ्टवेयर इज़ द पार्ट ऑफ कंप्यूटर दैट वी कैन नॉट सी एंड टच. हम उसको ना देख सकते हैं ना तो उसको हम टच कर सकते हैं. लाइक वी है लाइक स्पीकर्स है म्यूजिक सिस्टम. सो यूजिंग म्यूजिक सिस्टम वी कैन हियर म्यूजिक बट दैट म्यूजिक वी कैन नॉट सी और टच है ना. लाइक एग्जाम्पल ऑफ सी डी और पेन ड्राइव. आप उसमें जो भी इंफॉर्मेशन स्टोर करते हैं क्या हम उसे देख सकते हैं. लाइक आपने सी डी में कुछ भी सेव किया हुआ है हम उसे सुन सकते हैं यूज़ कर सकते हैं बट हम उसको टच नहीं कर सकते हैं ना. ओके सो दिस आर कॉल्ड सॉफ्टवेयर एंड बेसिकली सॉफ्टवेयर आर सेट ऑफ प्रोग्राम्स है ना. सॉफ्टवेयर बेसिकली क्या होते हैं. सॉफ्टवेयर हम देख नहीं सकते टच नहीं कर सकते हैं बट इफ यू वॉन्ट टू डिफाइन सॉफ्टवेयर इन मोर डिटेल तो सॉफ्टवेयर आर द कलेक्शन ऑफ डिफरेंट डिफरेंट प्रोग्राम्स विच आर यूज फॉर परफॉर्म डिफरेंट डिफरेंट टास्क. ओके लाइक एज वी ऑल नोज दैट कंप्यूटर वर्क्स ऑन IPO साइकिल इनपुट प्रोसेस एंड आउटपुट साइकिल. ओके सो द सॉफ्टवेयर पार्ट इज यूज फॉर प्रोसेसिंग पर्पज है ना. सी यूजिंग हार्डवेयर वी कैन गिव इनपुट है ना एंड यूजिंग हार्डवेयर वी कैन सी आउटपुट बट द प्रोसेसिंग पार्ट विच हैपेंस इनसाइड द CPU के अंदर जो हमारे डेटा पे प्रोसेस होता है तो इट इज़ डन विद द हेल्प ऑफ डिफरेंट डिफरेंट सॉफ्टवेयर्स. ओके सो सॉफ्टवेयर इज अ सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस गिवन टू द कंप्यूटर फॉर डूइंग एनी टास्क एंड वी कैन कैटेगराइज इन सॉफ्टवेयर्स इन टू पार्ट्स. फर्स्ट इज सिस्टम सॉफ्टवेयर एंड सेकेंड इज एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर्स. सो सिस्टम सॉफ्टवेयर्स आर दो सॉफ्टवेयर्स विच कंट्रोल्स द ओवरऑल वर्किंग ऑफ कंप्यूटर. जो कंप्यूटर की सारी वर्किंग को कंट्रोल करते हैं उन्हें हम क्या बोलते हैं सिस्टम सॉफ्टवेयर्स. ओके एंड ऑपरेटिंग सिस्टम इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ सिस्टम सॉफ्टवेयर. अ वेरी इंपॉर्टेंट सिस्टम सॉफ्टवेयर इज ऑपरेटिंग सिस्टम. ओके सो नाउ लेट्स कम टू द एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर. एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर्स आर ऑल्सो अ सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस बट दीज आर डिजाइंड टू डू एनी स्पेसिफिक टास्क एनी स्पेसिफिक वर्क. ओके लाइक हियर यू ऑल कैन सी देयर आर सम एग्जांपल ऑफ एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर्स आर गिवन है ना. यू कैन अंडरस्टैंड द एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर लाइक इफ एनी मशीन इज डिजाइंड फॉर मेकिंग जूस ओनली तो इट विल मेक अ जूस ओनली. वो और कोई अदर टास्क नहीं करेगी. इट विल नॉट वर्क लाइक अ मिक्सर है ना. इट विल नॉट वर्क लाइक अ रेफ्रिजरेटर है ना. इसका वर्क क्या है जूस निकालना है तो वो केवल जूस ही निकालेगा. इन द सेम मैनर एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर्स क्या होते हैं जिस टास्क को परफॉर्म करने के लिए उनको डिज़ाइन किया गया है वो सिर्फ वही टास्क परफॉर्म करेंगे. लाइक MS Paint सॉफ्टवेयर इज डिज़ाइंड फॉर ड्राइंग पिक्चर. सो वी कैन मेक पिक्चर्स ओनली यूजिंग MS Paint. नेक्स्ट इज अ गेमिंग सॉफ्टवेयर्स आर डिज़ाइंड फॉर प्लेइंग गेम्स ओनली तो वी कैन प्ले गेम्स ओनली है ना. दिज आर यूज फॉर एंटरटेनमेंट ओनली. एंड नेक्स्ट इज वर्ड पैड है ना. तो इट इज़ यूज फॉर टाइपिंग टेक्स्ट तो हम इसको सिर्फ टाइपिंग टेक्स्ट के लिए ही यूज़ कर सकते हैं. वी कैन नॉट प्ले गेम्स ऑन वर्ड पैड है ना. अनदर इज कैलकुलेटर. सो यूजिंग कैलकुलेटर वी कैन डू कैलकुलेशंस ओनली. हम इस पर गेम्स नहीं खेल सकते हैं हम इस पर ड्राइंग नहीं कर सकते हैं. सो दीज ऑल आर सम एग्जाम्पल्स ऑफ एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर. ओके सो द एंटायर चैप्टर आई एक्सप्लेन यू अगेन. नाउ यू ऑल विल अटेम्प्ट रिवाइज द एक्सरसाइज पार्ट ऑफ दिस चैप्टर. ओके I will share the answers of all the exercise and question answers. So again, you can revise it, okay, and prepare it for your test. That's all for today. Take care of yourselves. Bye.